नमस्कार। छाती व गले में जब कफ जमा हो जाता है तो खांसी और सांस लेने की शिकायत हो जाती है और छाती में भारीपन बना रहता है। इसे ठीक करने के लिए यूकेलिप्टस के ताज़ा 10 से 12 पत्ते लें और इन्हें धोकर पाव भर पानी में उबलने के लिए मंदी आंच पर रख दें। जब पानी आधा पाव रह जाए तो उसमें 1 कप गाय का दूध और थोड़ी सी मिश्री डाल दें और इसमें अगर आप चाहें तो स्वाद के लिए अदरक का छोटा सा टुकड़ा घिस कर 1 आधे लौंग और 1-2 काली मिर्ची का बारीक पाउडर करके भी आप इसके अंदर डाल सकते हैं। या अगर आपके घर में चाय का मसाला प्रिपेयर्ड हो तो आप 1/4 टीस्पून वो चाय मसाला भी आप इसके अंदर डाल सकते हैं। थोड़ी देर उबाल कर इसे उतार लें और इसे रात को सोते समय पिएं और ओढ़कर सो जाएं। इस प्रयोग से जो जमा हुआ जो कफ होता है वो गले के थ्रू खकार द्वारा या मल के द्वारा मल के साथ पिघलकर बाहर निकल जाएगा। लाभ न होते हो तब तक आप प्रयोग करें और खाने में मीठे का परहेज रखें। धन्यवाद।